दोस्तों, क्या आप रैटलिंग नॉइज से परेशान हो? कार की डोर पैनल या फिर डैशबोर्ड पर आप लोगों को रैटलिंग नॉइज बहुत ज्यादा सुनने को मिलती है, जो आपको बहुत ज्यादा इरिटेट करती है कार को ड्राइव करते टाइम। आप लोगों ने इस रैटलिंग नॉइज को दूर करने के लिए आपने सर्विस सेंटर जाकर भी आप लोगों ने रिपोर्ट करी। 2 दिन वो लोग जो डैशबोर्ड है या फिर डोर पैनल है वहां पर स्क्रू कस दिया। उसके बाद 2 दिन आप लोगों को दिखा कि आप लोगों को रैटलिंग नॉइज कार में नहीं आ रही। फिर जब भी 2 दिन बाद फिर जब आप कार को ड्राइव करते हो तो फिर से आप लोगों को रैटलिंग नॉइज सुनने में आती है, जो आप लोगों को कहीं ना कहीं बहुत इरिटेट भी करती है और आप लोगों को कहीं ना कहीं इसका सही सॉल्यूशन भी नहीं मिला है। इसी वजह से आप लोग परेशान भी रहते हो। तो इसका एक सॉल्यूशन लेकर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने आ गया हूँ। ये सॉल्यूशन है, ये जो प्रोडक्ट आप लोग देख रहे हो मारुति सुजुकी का रास्ट मैश प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट शायद आप लोगों को याद होगा, मैंने आप लोगों को शेयर किया था। मेरा जो सेकंड सर्विसिंग था, उस सेकंड सर्विसिंग से मेरे इस डोर पैनल से नॉइस आ रही थी और वो रैटलिंग नॉइस जब मैंने इन लोगों को बताया था सर्विस सेंटर पर जाकर, तब उन लोगों ने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करा। इस प्रोडक्ट का नाम है रास्ट मैश। तो इस प्रोडक्ट को जब इन्होंने इन गैप में फिल करा, स्प्रे करने के बाद कहीं ना कहीं 2 महीने हो चुका है और जब इस कार की सर्विसिंग हो रही थी तब ये गाड़ी 3025 किलोमीटर चल चुकी थी और अब ये कार 4155 किलोमीटर चल चुकी है। तो 1000 किलोमीटर से ज्यादा ये कार चल चुकी है और 2 महीने हो भी गया है और मुझे एक भी रैटलिंग नॉइस इस डोर पैनल से दिखा नहीं। मतलब ये जो प्रोडक्ट है ये सुपर सक्सेस प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट आप लोगों को ऑनलाइन पर मिलेगा नहीं। अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट चाहिए तो आप मारुति के सर्विस सेंटर जाकर इस प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हो। बहुत ही मामूली कॉस्ट है इसका, 100 रुपये इसका कॉस्ट है। यहाँ नीचे प्रिंटेड है, मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ, शायद आप लोग देख सकते हो। तो ये 100 रुपये की प्रोडक्ट है और इसमें आप लोगों को 70 ग्राम मिल जाता है। 100 ml इसकी कैपेसिटी है। तो ये अगर आप अपने कार में रख देते हो तो आप लोगों को लगभग 2 साल या फिर 3 साल ये एक कैन आप लोगों को इजीली दे देगी। तो इस प्रोडक्ट का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो रैटलिंग नॉइस दूर करने के लिए। ऑनलाइन पर ये प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है, मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। आप लोगों को सर्विस सेंटर जाकर इसको परचेस करना पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर मुझे इस जैसी कोई भी प्रोडक्ट अगर मिलती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ, आप लोग वहां पर भी जाकर परचेस कर सकते हो। ये प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, इस जैसा ही दूसरा कोई प्रोडक्ट अगर मुझे मिला तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक शेयर कर रहा हूँ, आप लोग वहां पर जाकर भी परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये नॉलेज आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही कंटेंट दोबारा देखने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक और आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।